आज जाना होता है मुझे जल्दी साइड पे, तो मैं उठ जाता हूँ 7 बजे। उसके बाद चल देता हूँ भाई साइड की तरफ। साइड पे पहुंच के मिलती है हुक्का और चाय। हुक्का और चाय पीने के बाद भाई निकल देते हैं इस साइड पे से दूसरी साइड के लिए। साइड पर आकर के देखते हो तो सारे औजार बिखरे पड़े थे। औजार सारे एक जगह करके कट्टे में भर के और चल देता हूँ भाई मैं सीढ़ियों से ऊपर पहुंच करके रख देता हूँ भाई कमरे में कट्टा। फिर मैं सोचता हूँ कि पानी पी लूं, लेकिन मुझे गिलास मिलता नहीं, तो तुम्हारा भाई बोतल से पी जाता है। और आज इस तार ने मुझे परेशान कर दिया भाई। 3 बार तार फेंका लेकिन तीनों बार तार नहीं गया, लास्ट में चले ही गया। क्योंकि हार के जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं। अपने ऊपर रेलिंग के निशान लगा रहे होते हैं सुराग करने के लिए, तो भाई अब सुराग करने लग जाते हैं। और अपनी रेलिंग लग करके भी तैयार हो गई और तुम व्यू का नजारा ले। बस चल देते हैं रूम की तरफ। मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय। सब्सक्राइब कर लेना।